हेलो दोस्तों, आज हम देखेंगे कि हमारे सिस्टम में साउंड का ड्राइवर प्रॉपरली इंस्टॉल्ड है। देखिए, हम इसको चेक करते हैं डिवाइस मैनेजर में आकर के। इसमें आए प्रॉपर्टीज़ में, प्रॉपर्टीज़ के अंदर हमको मिलेगा, थोड़ा स्क्रॉल करके देखते हैं नीचे, हमको ये मिलेगा डिवाइस मैनेजर। डिवाइस मैनेजर के अंदर हमको मिलेगा साउंड का ड्राइवर। ये है साउंड, हमको इसमें क्लियर दिख रहा है थोड़ा सा। यस, इसमें दिख रहा है हमको कि हमारा साउंड का ड्राइवर प्रॉपरली इंस्टॉल्ड है। हाई डेफिनेशन ऑडियो डिवाइस एंड इंटेल आर डिस्प्ले ऑडियो, ठीक है। बट इसके बाद भी हमारे कंप्यूटर में साउंड नहीं आ रहा है। ये देखिए, हम इसमें साउंड देख रहे हैं। ये देखिए, हम साउंड नहीं आ रहा है यहाँ पे। हम कोई ऑडियो वीडियो भी रन करके देख लें, हमको कोई भी साउंड नहीं मिलता है। मैंने YouTube ओपन किया, इसमें एक मैं वीडियो ओपन कर रहा हूँ कोई भी। ये देखिए, मैं ये गाना प्ले करता हूँ वीडियो, इसमें साउंड है प्रॉपर, बट हमको साउंड नहीं मिल रहा है। ये वीडियो रन होना शुरू हो गया। यहाँ पर भी देखिए वॉइस पूरा है, बट साउंड सुनाई नहीं दे रहा है। तो हम इस कंडीशन में क्या करेंगे, साउंड में आएंगे। साउंड के आइकन में हम क्लिक करेंगे। इसमें देखिए ये साउंड इंस्टॉल्ड है और इस जगह पर साउंड की सेटिंग अवेलेबल है। इस साउंड सेटिंग में देखिए ये दिया हुआ है पहला ऑप्शन, LED इंटेल आर डिस्प्ले ऑडियो। सेकंड दिया है डिजिटल आउटपुट दिया हुआ है टू हाई डेफिनेशन ऑडियो डिवाइस। थर्ड दिया है स्पीकर टू हाई डेफिनेशन ऑडियो डिवाइस। इन तीनों में से हमको सर्च करके देखना है। देखिए, इस पे तो साउंड आ नहीं रहा है, हम इस पे नंबर 1 ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, मगर अभी भी साउंड नहीं आया। तो अब हम इसमें ऑप्शन नंबर 3 सेलेक्ट करते हैं। सागर जलता कर